15,000 का पीसी लेने जा रहे हो? आइए सच जान लेते हैं। इस पीसी में लोग हैवी गेमिंग और हैवी एडिटिंग पीसी एक्सपेक्ट करते हैं, बट एक्चुअली में ऐसा होता नहीं है। इस पीसी में जो एक्चुअली में जो काम होने वाला है वो गेमिंग नहीं, स्मार्ट वर्क होगा। स्मार्ट वर्क जैसे ऑफिस का काम, MS वर्ड, एक्सेल, ऑनलाइन वर्क, यूट्यूब, ये सारा काम होगा। इस पीसी में आपको मिलने वाला है जेब्रॉनिक्स का H81 का मदरबोर्ड, i7 4th का प्रोसेसर, 8 GB रैम, 256 GB का SSD, 22 इंच का जेब्रॉनिक्स का मॉनिटर रहेगा और एक कीबोर्ड माउस के साथ आपको कैबिनेट मिलने वाला है जिसमें पावर सप्लाई इंक्लूडेड रहेगा। ये पूरा पीसी आपका 15,000 का होता है। अगर आपको ये पीसी बाय करना है तो इस नंबर पर जाके व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे लोग आपको इसका डिस्क्रिप्शन भेज देंगे।